हाय गाइस, मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती चाहता हूँ और उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। खुदा आपको बरकत दे। आज मैं घर पे राजमा बना रहा हूँ, तो मैंने कहा चलें आपको ये रेसिपी भी दिखा दी जाए ताकि आप लोग भी देख सकें। वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी चैनल को कर दीजिएगा, बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। सो देखिए सर कि मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे मैं ये करता हूँ, कैसे बनाता हूँ रेसिपी को। गौर से देखिएगा। थैंक यू। ये देखिए ना, ये जो ऊपर प्याज, थूम, अदरक और क्या है इसकी हरी मिर्च की पेस्ट बना के मैंने इसमें डाल दी है। और एक प्याज लिया था, थोड़ा सा टुकड़ी में वो थूम लिया, थूम पूरा लिया मैंने। और जो अदरक है वो थोड़ा सा मैंने लिया था, क्या लिए, एक स्टॉन्ग क्या लिया, इतना ही होगा। और हरी मिर्च 5-7 हरी मिर्च डाली है इसमें मैंने। इसका पेस्ट बना के इसमें 4 चम्मच ऑयल डाले है मैंने। ठीक है जी, 4 चम्मच ऑयल डाल दिए मैंने। उसके बाद जी ये राजमा, आधा किलो राजमा है सर। ठीक है, और ये पेस्ट है, टमाटो केचप की पेस्ट जिसे कहते हैं वो है। ठीक है, अब इसमें हम लोग ये चम्मच है जी, 1 चाय का चम्मच इसमें नमक डालेंगे। 1 चाय का नमक, एक चाय का चम्मच है जो इसमें हम लोग ज़ीरा डालेंगे। 1 ही चाय का चम्मच जो है हम लोग इसमें हल्दी डालेंगे। 1 चाय का चम्मच है जो इसमें काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। 1 चाय का चम्मच जो है इसमें हम लोग ये गरम मसाला डालेंगे। सॉरी, फिर से सुन लीजिएगा। 1 स्पून नमक, 1 स्पून जीरा, 1 स्पून हल्दी, 1 स्पून काली मिर्च, 1 स्पून गरम मसाला। यही चीज़ें सब मैं डालता हूँ इसमें। तो बहुत ज़बरदस्त रेसिपी बनने वाली है। रेसिपी को पूरा देखिएगा और फिर आपको मज़ा आने वाला है। ठीक है जी, ये जो राजमा है वह मैंने आधा किलो राजमा मैंने लिया है, उबाइल किया हुआ है। ठीक है, और ये बहुत प्यारी रेसिपी बनने वाली है। ये मैं ऊपर मैंने इसके थूम, अदरक, हरी मिर्च और प्याज की पेस्ट बना के मैंने इसमें डाल दी है इकट्ठी को। ठीक है ना, रेसिपी को पूरा देखिएगा। ठीक है ना, फिर ही आपको ये समझ आएगी पूरा देखने से। ठीक है जी, थैंक यू जी। देखते हैं जी, चलें शुरू करते हैं, बनाकर शुरू करते हैं ताकि ये आपको बहुत मज़ेदार रेसिपी मिलने वाली है। चलिए जी, हम शुरू करते हैं जी। ये जी हमने प्याज ऊपर रख दिया है और थूम, अदरक, हरी मिर्च ये सब इसमें हमने डाल दिया है और अब इसको ब्राउन करेंगे हम लोग। ठीक है जी, इसको ब्राउन करेंगे हम लोग जी। प्याज ब्राउन हमारा हो चुका है। ठीक है जी, हरी मिर्च ये सब अदरक जो भी हमने डाला है इसमें, ये सब तकरीबन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हमने टमाटर डालेंगे।